मेरा एक ऐसा रिश्ता था जिसके लिए मैंने सरहदें पार कर दी। मुझ पे आती तो मैं छोड़ देता हूं, मेरे भाई पे आती तो मैं फोड़ देता हूं। जब भी हम मुश्किल में होते थे हम चिल्ला के उसे बुलाते थे, अगर मेरे भाई को कुछ हुआ ना तो कसम हमारे बाप की, तुम्हारे देश को उस दुनिया के नक्शे से मिटा दूंगा।